अरे ये देखो, इसके नीचे क्या है, एक बेबी है और साथ में बिल्ला है। तो चलो इसको यहाँ से निकालना पड़ेगा। फिर से आ गए हम लोग। ये देखो, ओ नो, इनको बचाना पड़ेगा। चलो ये देखो, वाह, अरे ये तो कितना बढ़िया बिल्ला है। बेबी भी है। चलो इसको पहले चला कर देखना पड़ेगा। इसका बटन, ये रहा बटन, और ये देखो ऑन हो गया। वेरी नाइस, कितना बढ़िया लग रहा है। चलो दोस्तों, ये देखो, वाह, ये तो कैसे घूम रहा है और बेबी उसको देख रहा है। वेरी नाइस। चलो बेबी, तुम भी इसको भी चलाते हैं। इसका धागा खींचा और ओ नो नो नो, ये तो नहीं चल पा रहा। बेबी तो लगता है थक गया। तो चलो कोई बात नहीं, आगे चलते हैं। ये देखो, बंदर मामा गेम खेल रहा है। ये देखो, पानी वाली गेम है दोस्तों। ये देखो, वाह, अरे कितनी बढ़िया गेम है ये तो। वेरी नाइस। ये देखो, ओ ओ ओ, ये देखो, वाह दोस्तों, ये क्या, अरे बंदर मामा चलो तुम्हें चला कर देखते हैं। 1 2 3 एंड ये देखो, वाह, ओ नो, ये तो नहीं कर पा रहा। अरे ये तो फिर से स्टार्ट हो गया। वेरी नाइस। चलो चलो करते जाओ, बहुत बढ़िया, तुम्हें फिर से गेम खेलने को मिलेगी। चलो दोस्तों, इसको यहाँ पर छोड़ते हैं। ओए ये देखो, पानी के अंदर कितने सारे वाटर एनिमल। चलो ये देखो, अरे तुम लोग ये यहाँ भी आ गए। ये तो ट्रेन के अंदर चल रहा था। ये गाड़ी तो ट्रेन के अंदर थी, लेकिन ये बिल्ला तो किसी और जगह पर था। ये फिर से आ गए। वाह, वेरी नाइस, लगता है ये अभी यहाँ पर घूम रहे हैं। चलो दोस्तों, इनको ऐसे चला कर देखते हैं। वेरी नाइस। दोस्तों, अब तब तक वीडियो को लाइक कर दो और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो। ये देखो कितने बढ़िया चल रहे हैं। और ये देखो, बिल्ला भी है और साथ में तो एक